चलिए देखते हैं दोस्तों कितने मिनी आरसी कार्स मिलकर के एक थार को खींच पाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम 3 आरसी कार्स को लगाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे 3 आरसी कार्स को लगाया, ठीक है, लेकिन देखते थार को कुछ हो पाया कि नहीं। तो यहाँ पे थार का कुछ नहीं हो पाया। तो अब यहाँ पे 3 आरसी कार्स और को हम जोड़ते हैं, ठीक है। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे आप 6 आरसी कार्स हो गया, उसके बाद देखते कुछ हो पाता है। तो गाइस यहाँ पे वीडियो में देख सकते हैं अब यहाँ पे 6 आरसी कार्स को जोड़ दिया गया है, ठीक है, लेकिन फिर भी थार को यहाँ पे खींच नहीं पा रहा है। तो चलिए हम इसमें और आरसी कार्स को जोड़ते हैं, देखते हैं क्या होता है, कितने आरसी कार्स मिलकर थार को खींच पाती है। दोस्तों अब यहाँ पे वीडियो में 12 आरसी कार्स को जोड़ दिया गया, ठीक है। उसके बाद देखते हैं ये खींच पाएगा, लेकिन ये क्या इन्होंने थार को तो खींचे भाई, गजब की पावर है इनमें, गजब की। उम्मीद करता है वो वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को।